एंटीना और एम आई है कल्प्रिट ओके ठीक है जी You have to speed up. You know, you are very slow right now. अगर ऐसे करोगे तो फिर एंजियो नहीं हो पाएगी. एंटीरो लैटरल एम आई. ओके कल्प्रिट मिड एरिडी. वन और एकल में अच्छी एलिवेशन है. फिर मिड एरिडी. I told you ब्लॉक के अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं. और वन एरियल में अगर एसटी से साथ हो तो भी मिड एरिडी लगेगा. मतलब उसने एंटीरियर को भी उड़ा दिया, उसने सेक्टर को भी उड़ा दिया, उसने लैटरल को भी उड़ा दिया. इसी को आप कहते हैं ना एक्सटेंसिव एंटीरियर वॉल एम आई. बचा ही कुछ नहीं है सिवाय इंटीरियर वॉल के. ओके चलें फॉर नाउ मैं आपकी बात को मान लेता हूँ. मिनरिटी है नहीं ये बात. चलो आगे अगली फाइंडिंग. रेसिप्रोकल चेंज इंटीरियर ऑर्डर. रेसिप्रोकल ठीक हो सही है. हाउ यू डिफरेंशिएट इफ अ पेशेंट हैज एलईडी ऑक्लूजन एंड इफ अ पेशेंट हैज लेफ्ट मेंस्टर ऑक्लूजन. How will you differentiate if a patient has left anterior descending artery occlusion of course proximal or left main occlusion? AVR is more than V1. क्या है? This is one of the rarest ECGs to document. Even if left main is occluding, then it is a sudden death. You must know this. So when you have precordial ST elevation, in association with ST elevation, you need AVR. तब आप suspect करना चाहिए. या तो left main है, या ये proximal LED. ठीक है? क्योंकि AVR में भी elevated है. And how will you differentiate? आप देखें कि degree of ST elevation किस में ज़्यादा है? अगर AVR में ज़्यादा है lead one की निस्बत तो left main सोचें और अगर vice versa है तो proximal LED को सोचें. ठीक हो गया. So was there anything else going on in that situation? Because I'm not able to appreciate. You were concentrated more on the rhythm. So there is even dissociation for sure. So you can make it. अगर आप इसका rate निकालें कितना बनेगा? It is round about 100. ठीक है. तो आपको idioventricular rhythm क्या समझते हैं? This is not a sinus for sure. मतलब normal sinus के बारे नहीं है कि नीचे वाला ये वाली है. There is a rhythm abnormality for sure. Sir इसको क्या है rhythm? किसको? इसको accelerated idioventricular rhythm कहा. When the rate is around about 100, yep. So the culprit is left main occlusion. जी diagnosis. AVR elevation में दे. आप फॉर लेफ्ट मेन बना दो. ओह ये तो लेफ्ट मेन है. I have just shown you जो दिख रहा है एरिया के लेफ्ट मेन का एरिया क्या. Read the first line. Don't take these things for granted. Yeah, it's a pretty minute to you. ठीक है precordial ST और यहाँ क्या है तो फिर what are the findings पे करेंगे सही तो diagnosis सही बनाएंगे. You choose ST cyber depression except leads B1 and area. What is the diagnosis? Non-STEMI. NSTEMI हो गया ना ये. अब ये क्या होता है ना? Acute NSTEMI ये होता है और क्या होता है?
a culprit kya hai ऐसा डिपेंड करता है कौन कंट्रोलाइज कंट्रोल टीज एवीआर ज्यादा है ओके सो यूजुअली व्हेन यू हैव एसटी डिप्रेशन इट इज वेरी डिफिकल्ट टू कमेंट कि कौन सा कल्प्रिट है बट इफ अ पर्सन लाइक मी इज इंसिस्टिंग कि मुझे बताओ तो फिर आप क्या बताएं लेफ्ट मेन और प्रोबेबिलिटी आइदर इट्स लेफ्ट मेन यस बट देयर इज एसटी डिप्रेशन नॉट एसटी एलिवेशन isn't there the association of AVR elevation and multiple vessel disease also right yes bilkul so in NCV context you can it is actually like left main stem / triple vessel disease or LAD okay it can either be left main stem either can be multiple vessel disease or LAD जो क्राइटेरिया लेफ्ट मेन स्टेम के लिए आपने याद किया है वही क्राइटेरिया ट्रिपल वेसल के भी आप अप्लाई कर सकते हैं फाइनली आप उसको ऐसे डिस्टिंग्विश करेंगे कैल्स के ऊपर ठीक हो गया सो दिस पेशेंट कैन हैव मल्टी वेसल डिजीज फॉर 100% दिस इज नॉट एन ऑक्लूजन 90% 95% दिस इज नॉट 100% ऑक्लूजन either this is a multivessel disease mein RCA B 90% LAD B 90% or cell B 90% ya left main ki disease hai disease means stenosis hai kyunki left main agar stenosed hoga tab aapko ye appearance milegi agar left main occlude ho jayega to piche wali ECG wali appearance aapko milegi theek hai to aap ECG dekh ke bata sakte ho ki sir pehle isko le lein either हालांकि इस पर एसटी एलिवेशन तो नहीं है डिप्रेशन है लेकिन फिर भी सर इसको आप पहले लेने कैथ लैब में निकल जाएगा आपसे सो दिस इज द क्राइटेरिया ऑफ पोस्टोस्टैमी आपको पता है आई थिंक वी शुड मूव फॉरवर्ड नाउ जी फाइंडिंग्स Normal. At the end you have failure. You need to train yourself. The findings will not compromise. Inferior with ST elevation in inferior and with ST elevation it can be 3 failures. Oh, very interesting. We also have so 3 or 8 waves. Waves kya show kar rahi hain aap? Inferior. Old MI. So ST segment is really elevated or looks to be elevated? Seems to be elevated. अगर आप उसको baseline से match करें ये point को तो उसी level पे तो लगता है ऐसे है कि elevated है actually है नहीं और T wave emergence है आपके पास वो short short V2 से start हो रही है और V6 तक जा रही है और फिर वहाँ और AVR में भी है और V2 में भी है वहाँ पर भी है सही हो गया ठीक है So when you have a prominent disc in the abnormality you have T-wave emergence. So when you have T-wave emergence, what are the causes of such T-wave emergence? Valence sign. Can be valence sign. LGH ka criteria to hai sir. Intracranial hemorrhage. First of all, ischemia. Deadly cheez hai. सबसे पहले bone rupture. सीरियस हो सकता है यस यस लेकिन उसे ब्रैडी भी मिलेगा हुक्म में हो सकता है यस सर स्टोन साइडम अटैक क्या होता है एनीबॉडी नोस एलआरएस के अंदर लॉस मैनी डीलेस बताना देख क्या ड्रग्स एंटी डिप्रेसिव खास ऑफ एंटोरियस एंटीरियर एमरजेंस कराने के अंदर ठीक है आप बताइए क्या किस कैटेगरी में फॉल करना चाहेंगे इस्कीमिया वाले हाथ खड़ा करें ओके व्हाई नॉट अदर थिंग्स
इस टी वे में ऐसी क्या बात है कि आप स्कीम में ही सोच रहे हैं, आप कुछ और नहीं सोच रहे हैं? यस, इट इज लीन एंड इट इज सिमेट्रिकल। जो नॉर्मल टी वेव होती है वो कैसे होती है? नॉर्मल टी वेव इज एसिमेट्रिकल, ठीक है? सो दिस इज इन्वर्टेड है एक बार, और फिर इन्वर्टेड भी किस तरह से है कि सिमेट्रिकली इन्वर्टेड है। ये कैरेक्टरिस्टिक है इस्कीमिक टी वेव का। जी By the way, ये जो क्यू वेव्स हैं इनको क्या रखोगे फिर? व्हाट इज सुडो क्यू वेव? ओके सर, दे आर सीन देयर इज वेयर, वेरी नाइस। व्हाट इज सुडो क्यू वेव? हां सही से बताओ तो। आइदर देयर इज प्री एक्साइटेशन और देयर इज वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी। आइदर देयर इज प्री एक्साइटेशन और देयर इज वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी। ओके, यहां पे वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी है? यस सर। सर V3 या नहीं, या मीट द क्राइटेरिया? ओके, और प्री एक्साइटेशन तो नहीं है। ओके, लीव थ्री में अगर आप ये देखना चाहें, फर्ज किया और तो रेकमेंडेड नहीं है, अगर आप देखना चाहें LVH को, क्यू वेव्स देख के आप हिसाब लगाएंगे LVH का या आर में देख के हिसाब लगाएंगे? सर, क्यू ऑफ V3 एंड आर ऑफ LVH, व्हाई LVH विल बी नेगेटिव? व्हाई LVH विल गिव नेगेटिव क्यू वेव इन V3? वो तो हुक्म में होता है V4 में, V5, V6 में, वहाँ पर आपको लगता है कि ये सेंट्रल क्यू वेव्स हैं, ये सुपर फास्ट एक्चुअली नहीं है, क्योंकि LVH की वजह से होता है। रीड थ्री में कैसे हो? ड्यूरिंग इंस्पायरेशन, इंस्पायरेशन क्या हो? दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, दिस इज अ वाइवर क्वेश्चन, इसलिए मैं रुक गया हूँ यहाँ पर। मुझे ये बताएं कि जितनी क्यू वेव यहाँ डीप है, जितनी यहाँ पर डीप है, जितनी यहाँ पर डीप है, why the q wave is changing in depth? During inspiration, yes. Inferior wall moves towards diaphragm. This is septal q wave and it varies in the depth because of the respiratory wave. This is the exact question. और सबसे अच्छी read V3 नजर आती है। और आपको confirm करना हो कि वाकई जो मैं सोच रहा हूँ ये सच है या नहीं, क्या करेंगे? Ask the patient to take a deep breath in, stop breathing, take the ECG. अब तो गायब ही हो जाएगी क्यू वेव, आपको मिलेगी ही नहीं। और जैसे वो एक्सपायर करेगा, सेल करेगा, तो क्यू वेव वापस आ जाएगी। अगर आप ड्यूरिंग इंस्पायरेशन एंड एक्सपायरेशन ECG निकाल लेते हैं, यू विल सी अ पैटर्न ऑफ क्यू वेव्स इंक्रीजिंग एंड डिक्रीजिंग इन एम्पलीट्यूड, जो भी कैरेक्टरिस्टिक है इस बात में। जी फाइंडिंग, डायग्नोसिस टी वेव ब्रेन है, किस टाइप की है? बाय फेजिक है, एसिमेट्रिकल। ओके, तो आप इसको किस तरह फॉलो करोगे? वैलेंट टाइप की तरफ करोगे ना। वैलेंट इस कितनी टाइप्स का होता है? क्या नाम है? और ये कौन सी है? ए या बी? तो यानी हम बाय फेजिक टी वेव इट इज टाइप ए। जी फाइंडिंग्स, डायग्नोसिस जस्ट लुक एट एसीजी एंड यू नो द डायग्नोसिस। सिमेट्रिकली इन्वर्टेड टी वेव इन्वर्जन्स, could it be anything else other than ischemia? Okay, so this is type B. So what is the criteria of Wallen syndrome? ये आपको पता होना चाहिए कि हर, क्योंकि अभी तक आपने क्या कहा, सबसे मैं सुना था कि जी टी पी वे मेडियन है इसलिए वैलन है, टी पी वे मेडियन इसलिए वैलन है। यहाँ पर आप बात आ जाते हो, इसका एक प्रॉपर एक क्राइटेरिया सेट है, उनमें से अगर कुछ भी नहीं है आप उसको लेबल नहीं कर सकते। और वो ये है कि डीपली इन्वर्टेड बायोलॉजिक टी वेव मिल जाए, आइसोलेट्रिक या मिनिमली एलिवेटेड एस टी सेगमेंट, अगर होगा तो लेस देन 1 मिलीमीटर, लेस देन 1 मिलीमीटर मतलब है एक स्मॉल स्केयर से भी कम, हाफ स्मॉल स्केयर आपका एलिवेशन मिलेगा। तो वैलेंस में यूजली यू डू नॉट गेट एस टी एलिवेशन, आइसोलेट्रिक क्यू वेव नहीं मिलेगी आपको।
आर वेव की प्रोग्रेशन, क्योंकि हम कहते होते हैं प्रोग्रेशन ऑफ पुअर आर वेव, पुअर आर वेव इस्कीमिया, इस्कीमिया, दिस इज इस्कीमिया, बट द प्रोग्रेशन विल बी नॉर्मल, जैसे होनी चाहिए प्रोग्रेशन। चेस्ट पेन की हिस्ट्री लेगा, जब आप किसी चीज निकालोगे एट दैट टाइम द पेशेंट विल बी पेन फ्री, नॉर्मली और स्लाइटली एलिवेटेड कार्डियक मार्क्स। तो ये चीजें जब आप फुलफिल करते हो तब आप कहते हो वेलर सिंड्रोम, इट मींस सीवियर क्रिटिकल प्रॉक्सिमल एलईडी स्टेनोसिस एरिया, और ये किसी भी वक्त 98%, किसी भी वक्त 100% हो जाएगी, तब आपको एसएसएम एलिवेशन भी मिलेगा, क्यू वेव भी मिलेगी, वो सारी चीजें जांच हो जाएंगी। तो ये उससे बस दो कदम पहले की स्टेज है, और ये हाई रिस्क है बिल्कुल उसी तरह जैसे एक्सटेंडिंग हाई रिस्क। जी मैं उसमें जाना नहीं चाह रहा था, मोर देन 10 मिलीमीटर डीप होते आप उसे कहते हैं जाइंट टी वेव इन्वर्टेंस। नो बैलेंस का क्राइटेरिया सिर्फ इस बात के ऊपर है जो मैंने आपको बता दिया। किसी भी टू कॉन्टिन्यूअस स्पीड्स के अंदर आपको टी वेव इन्वर्टेंस मिल रही है तो आप उसको बैलेंस बना सकते हो, अगर बाकी चीजें भी पूरी हो जाए। टेन है जाइंट टी वेव इन्वर्टेंस के लिए, 5 से ज्यादा है तो डीप है, डीप के लिए टू कॉन्टिन्यूअस। जहाँ तक ओके आई एम नॉट रिमेम्बरिंग कि कट ऑफ एक्चुअल क्या है, बट व्हेन यू हैव अ टी वेव इन्वर्जन जो सिमेट्रिकली है तो दैट इज बैलेंस इस्कीमिया टी वेव इन्वर्जन, और बाकी क्राइटेरिया पूरा होता है आप उसको बैलेंस डिक्लेयर कर सकते हैं। ओके ठीक जी फाइंडिंग डायग्नोसिस प्लीज। हाँ एच सी एम कैसे पता चला? एसिमेट्रिक टी वेव वेरिएंस नंबर टू LVH, ठीक है। सो इफ यू हैव LVH विद डाउन स्लोपिंग एसिड डिप्रेशन कंटिन्यूड विद एसिमेट्रिक टी वेव इन्वर्जन, तो आपको क्या सोचना चाहिए? हाइपरट्रॉफी कार्डियोमायोपैथी। जी फाइंडिंग्स आपके पास राइट बंडल है, ठीक है, हो गया, और एवी डिसोसिएशन है, ठीक है, तो राइट बंडल एवी डिसोसिएशन, एंड व्हाट अबाउट दीज थिंग्स? How do you know that this is a memory of someone special? So the patient goes into complete heart block with syncope, and on ECG there is an additional finding of T wave invariance. ECG is the stroke center attack. ठीक है, it is a fancy word of a normal thing. So what are T wave inversions? जी, right bundle तो हो सकता है उसको बचपन से हो। ठीक है, अ ड्रॉप अटैक पेशेंट गिर गया वही 3rd डिग्री एवी ब्लॉक, एंड ऑन ईसीजी देयर इज जॉइंट टी वेव इन्वर्जन, दिस इज स्ट्रोक साइड अटैक।
ठीक है, इसकी मैनेजमेंट और वो सब कुछ आपको पता है, पेसमेकर और आगे बात है सारी। जी।